हेलो गाइस, गुड इवनिंग। सो अभी मैं अपने शॉप में हूँ और अभी जस्ट मैं बच्चों को कोचिंग पढ़ाकर फ्री हुई हूँ। सो जब भी मैं बच्चों को कोचिंग पढ़ाकर फ्री होती हूँ ना, तो ऑलमोस्ट टाइम 5 साढ़े 5 हो जाते हैं। तो उसके बाद फिर हमें लगती है बहुत ज़ोरों की भूख, तो समझ नहीं आता हम क्या खाएं, क्योंकि मतलब खाना खाने का मन नहीं करता। ये टाइम तो खाना खाने का होता भी नहीं है। सो इस टाइम ना कुछ मतलब अच्छा मन होता है खाने का। मैंने 2 दिन पहले ना एक हलवा बनाया था, और वो हलवा मतलब मम्मी बताई थी मुझे बनाने के लिए। मतलब थोड़ा सा बस उसमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना था, बाकी नॉर्मल जो हलवा बनता है वैसे ही बनता है। तो मैंने ना आटे का हलवा बनाया था। तो मम्मी बहुत दिनों से ना मुझे खांसी हो रही थी, एंड हस्बैंड को भी खांसी जुकाम हो गई। उन्हें तो बहुत तगड़ी वाली हो गई है, मतलब उनके तो आवाज़ भी बैठ गए। और बेटू को भी थोड़ा सा वायरल हुआ है, मतलब उसे भी नोज़ी आ रहा है, सर्दी जुकाम सब कुछ हो रखा है। तो फिर मम्मी ना मुझे बताई थी कि मेरे पापा को भी हुआ था। तो फिर मम्मी ना ऐसी बात हम लोग कर रहे थे, तो मम्मी उसने बताई ना कि पापा ये हलवा बनाए थे। तो फिर मैंने पूछा मम्मी से कि कैसे बनता है। तो फिर मम्मी बताई कि अजवाइन और हल्दी वगैरह सब कुछ डालकर फिर हलवा खाने से सर्दी जुकाम सही हो जाते हैं। तो गाइज़ मैं 2 दिन पहले मैं बनाकर खाई थी, ऑनेस्टली मुझे बहुत रिलीफ मिला है, बहुत ही ज़्यादा। मैं सोच रही हूँ कि मैं आज फिर से बनाकर खाती हूँ, और बेटे को भी खिलाऊंगी, पतिदेव को भी दूंगी, तो थोड़ा सा हमें और आराम मिल जाएगा। तो मतलब मेरी खांसी बहुत ज़्यादा आराम है उससे। बिल्कुल मैं घी डाली थी उसमें, अजवाइन हल्दी वगैरह सब कुछ। तो किस तरीके से मैं बनाती हूँ वो मैं आपको बनाकर दिखाने वाली हूँ। बने रहिएगा। सो गाइज़, मैं अभी किचन में आ गई हूँ, और चलिए बनाते हैं फटाफट से मम्मी का स्पेशल सा हलवा। खांसी जुकाम ना बिल्कुल चुटकियों में गायब कर देता है ये हलवा। मतलब मेरे पर तो असर किया है सीरियसली, एंड आप भी बनाकर ट्राई करिएगा, बहुत ज़्यादा मस्त लगता है खाने में। यहाँ पर मैंने आटा को अच्छे से चाल लिया है, और यहाँ पर ये जो मैंने निकाले हैं ना, ये सब पड़ेंगे हलवा में एज अ तड़का। यहाँ पर एक बड़ी इलायची, दालचीनी, अजवाइन और ये इलायची पाउडर मैंने बनाकर थोड़ा सा उसे क्रश कर लिया है, बस बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाई हूँ, क्योंकि अभी मैं इसे डालूँगी तो ये खुद अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो अभी चलिए बनाते हैं फटाफट से। गाइस, यहाँ पर हलवा बनकर रेडी हो गया है। अभी मैं इसमें डालूँगी बिल्कुल देसी घी। तो देसी घी मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये घर का बना हुआ घी है। अगर खांसी जुकाम सही करना है तो आप इस तरीके से अजवाइन हल्दी वाला हलवा बनाकर 2-4 चम्मच घी डालकर खाइए। आपकी खांसी जुकाम सर्दी गले में खराश जो भी है ना, चुटकियों में गायब हो जाएगी लिटरली गाइस, क्योंकि मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। और
यहाँ पर देखिए मैंने 2 चम्मच घी डाला पहले तो बिल्कुल भर भर के, एंड उसके बाद मैं इसे बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी एंड फिर से मैं घी डालूँगी। मतलब ये ना घी ना, मुझे ये वाला जो घी है मतलब बहुत पसंद आता है मुझे, बहुत ही ज़्यादा। सो यहाँ पर आप देखिए कितना ज़्यादा ऑयली ऑयली सा लग रहा है ना, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। ये देखिएगा, इस बिल्कुल हलवे का मज़ा तो अब आएगा। सो अगर स्टार्टिंग में घी डालकर मैं आटा को भूनती ना तो पूरा घी सूख जाता, फिर ये चीज़ नहीं दिखता है। तो इसलिए मैं पहले रिफ़ाइन में बना लेती हूँ एंड उसके बाद मैं उस पर से घी डालती हूँ, तो बहुत अच्छा स्वाद आता है गाइस, बहुत अच्छा। और अभी तो मेरी खांसी ना 99% सही हो गई है। सो बस अब यहाँ पर हलवा बनकर रेडी हो गया है। सो अभी मैं निकाल लूँगी एंड गर्मा गर्म हम खाएंगे, क्योंकि अगर ठंडा हो जाएगा फिर खाने से कोई बेनिफिट होगा ही नहीं। तो आप इसे बनाकर और गर्मा गर्म खाएं बिल्कुल, तो ही आराम मिलेगा। सो बहुत ज़बरदस्त वाला हलवा बनकर रेडी हो गया है। अब मैं इसे करती हूँ फटाफट से सर्व। पतिदेव अभी घर पर थे नहीं, तो फ़िलहाल मैं और बेटू खाएंगे। सो गाइस, देखने में कितना यम्मी लग रहा है ना, बिल्कुल घी घी वाला, मतलब देखने से इतना अच्छा लग रहा है, तो ऑब्वियसली खाने में तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होगा। तो सबसे पहले मैं नीचे ले जाकर दे देती हूँ बेटू को, वो खा लेगा एंड उसके बाद फिर मैं शॉप में बैठ कर खाऊँगी, क्योंकि अभी शाम का टाइम है तो कस्टमर शाम में ज़्यादा आते हैं शॉप में। सो बेटू को मैं यहाँ पर टीवी चलाकर दे दूँगी, वो मोटू पतलू देखते हुए अपना खाना नाश्ता कर लेगा और मैं शॉप में बैठकर खा लूँगी, क्योंकि पतिदेव अभी थे नहीं, अपने एकेडमी गए थे, तो फिर वो आएंगे तो मैं उन्हें भी दे दूँगी। सो बस ये था हमारा आज शाम का नाश्ता एंड अभी मैं यहाँ पर मस्त बैठते हुए एंजॉय करते हुए खाऊँगी।